तो भाई लोग ये लैंड क्रूजर की LC 300 तुम लोग देख रहे हो जो ठुकी है LC 200 में, और 200 को इतना नुकसान नहीं हुआ जितना कि 300 का तो वही पूरी खुल के रह गई। अब तो भाई टोयोटा की गाड़ियों से भी दिल उठना शुरू हो गया है। सिविक वगैरह जो गाड़ियाँ थी वो तो तुम लोगों को पता है पहले शापर है और उसके अंदर कुछ नहीं है, सिर्फ 3 डब्बा है, वो तो खुल जाती है पूरी, थोड़ी सी लगेगी पूरी खुल जाएगी। लेकिन अब तो भाईजान ये जो टोयोटा वाले बना के भेज रहे हैं उसके अंदर इन्होंने भी 2 नंबर पार्ट्स यूज़ करना शुरू कर दिया। अब ये ग्रैंडी थोड़ी सी ठुकेगी, देखो अब ये सुजुकी को कुछ नहीं हुआ, और ये जो ग्रैंडी है पूरी की पूरी खुल के रह गई है। उस्ताद जी मैं क्या कहूँ, अब तो सारी गाड़ियाँ 2 नंबर बनने शुरू हो गई हैं। तुम लोग को अब चाहिए BMW मर्सिडीज़ वगैरह पे जाओ यार, वही लो वही बेस्ट है। भाई तो वीडियो अच्छी लगी लाइक और सब्सक्राइब, और इन चीज़ों से ज़रा बाइकआउट करो।